हेलो, मैं हूं आपका दोस्त नासिर खान और लेके आया हूं एक और वीडियो आपके लिए। बहुत अरसे से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई थी और रीज़न उसकी ये थी कि पहले मैं जॉब में काफ़ी बिज़ी था और उसके बाद मैंने एक मूव किया है जो कि कैलगरी छोड़ के अब मैं वापस प्रिंस एल्बर्ट आ चुका हूं, प्रिंस एल्बर्ट सस्कैचुअन। और यहाँ पे आज निकलते हैं, मौसम बहुत अच्छा है तो अपनी बाइक पे कुछ एक्सप्लोर करने। हाँ जी, तो अभी हम निकल रहे हैं प्रिंस एल्बर्ट में। मंजिल है सस्कैचुअन रिवर फोर्क्स, जो कि ज़्यादा दूर नहीं है यहाँ से। 15th स्ट्रीट ईस्ट जो है, इसके ईस्ट साइड पे अगर आप जाएं तो ये एक हाईवे बन जाती है। मैं तो इसको कहता हूँ हाईवे टू नोवेयर, क्योंकि बेसिकली वो कहीं पे नहीं निकलती। और उस हाईवे के ऊपर सिर्फ 45 किलोमीटर्स बाद सस्कैचुअन रिवर फोर्क्स है, जो कि कहने को प्रोविंशियल पार्क है लेकिन कोई ख़ास मेंटेन नहीं है। तो एक इंटरेस्टिंग फीचर है वहाँ पे कि सस्कैचुअन के दोनों रिवर्स आके वहाँ से मिलते हैं। तो एक अच्छी जगह है देखने के लिए। और वहीं पे एक लकोल फॉल्स डैम भी है, देखते हैं अगर उसका रास्ता हमें मिल जाता है। अबंडेंट डैम है जिसकी कंस्ट्रक्शन जो है वो रोक दी गई थी। तो देखते हैं कैसा रहता है आज का हमारा ट्रिप। मेरे ख्याल से फ्यूल भरवा लेते हैं। प्रिंस एल्बर्ट मुझे बहुत पसंद है ये शहर। सस्कैचुअन का तीसरा बड़ा शहर है लेकिन फिर भी काफ़ी छोटा है। इसकी पॉपुलेशन सिर्फ 40,000 के आसपास है, तो उस वजह से काफ़ी खुला महसूस होता है। और अगर आप किसी छोटे शहर में रहने के बाद बड़े शहर में मूव हों तो फिर आपका दिल नहीं लगता वहाँ पे। इसीलिए मैं वापस आया प्रिंस एल्बर्ट, क्योंकि कैलगरी में कम्यूट टाइम्स वगैरह मुझे बहुत वो चीज़ जो है तंग कर रही थी। क्योंकि अगर आपने एक्सपीरियंस ना किया हो तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको लगता है कि बड़ा शहर है, इसकी रोशनियाँ, इधर करने को एक्टिविटीज़ बहुत हैं। लेकिन जब आप एक छोटे शहर में रह के बड़े में जाते हैं तो आप उसको रोज़ मिस करते हैं। तो यहाँ पे मुझे एक अपॉर्चुनिटी मिली तो मैंने कहा कि बस वापस आना चाहिए। और ये है हमारा प्रिंस एल्बर्ट। तो मैं यहाँ पे प्रिंस एल्बर्ट से सस्कैचुअन रिवर फोर्क्स की तरफ निकलने लगा हूँ। तो ये सस्कैचुअन पॉलीटेक्निक है। यहाँ पे ये कॉलेज है, यहाँ का पॉलीटेक्निकल कॉलेज, और काफ़ी ज़्यादा कोर्सेज़ वगैरह ऑफ़र किए जाते हैं। ये देखेंगे सस्कैचुअन रिवर फोर्क्स 45 किलोमीटर्स। और ये देखें यहाँ की खूबसूरती। गंदम जो है वो पकना शुरू हो गई है। थोड़ा सा मैंने लेट वीडियोस बनाना शुरू किए हैं कुछ दिन पहले। यहाँ पे कैनोला, जिस खेत में कैनोला लगा था वहाँ पीले खेत ताहदे नज़र थे।
लेकिन वो मेरी आप पिछली वीडियोस में चेक कर सकते हैं। बिग रिवर वाली जो वीडियो थी उसके स्टार्ट में मैंने कैप्चर किया था सस्कैचुअन में जो टाइम होता है जब पीले फूल निकले होते हैं कैनोला के। तो ये टाइम भी अच्छा है, बाइकर्स आ रहे हैं, कुछ उनको बाइकर्स वेव करते हैं। ग्रेवल रोड है तो ज़रा ध्यान से चलाना। लास्ट ईयर तक मुझे आदत हुआ ही थी ग्रेवल पे चलाने की, 1 साल गुजरा है दोबारा से शुरू पे ग्रेवल पे जाते ही आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस अपना बिल्ड दोबारा करना पड़ता है, क्योंकि बहुत बुरा हिलता है मोटरसाइकिल। सस्कैचुअन रिवर फोर्क्स रोड इस साइड पे आएगी तो मुड़ते हैं। लग तो नहीं रहा कि कोई रोड है इस तरह शायद ये साइन है कि ये रोड है, क्या ये आगे वाली है? आई थिंक कि ये वाली है, क्योंकि सामने नो थ्रू रोड लिखा है। यस यही है सस्कैचुअन रिवर फोर्क्स रोड। नो हंटिंग और शूटिंग। जी हम पहुंच चुके हैं सस्कैचुअन रिवर फोर्क्स। यहाँ पे अपनी बाइक को खड़ा करते हैं और देखते हैं। तो मैं पहुँच चुका हूँ सस्कैचुअन रिवर फोर्क्स। यहाँ पे नॉर्थ सस्कैचुअन रिवर और साउथ सस्कैचुअन रिवर एक दूसरे से मिलते हैं, लेकिन अब यहाँ पे एक मसला हो चुका है जिसकी वजह से मैं रेकमेंड नहीं करूँगा कि कोई भी यहाँ आए। वजह ये है कि वैसे तो एक अगर आपने पुरसकून जगह पे बैठना है तो उसके लिए अच्छी है और यहाँ कोई भी नहीं है, बहुत खामोशी है, लेकिन आप नीचे रिवर की तरफ नहीं जा सकते। जो यहाँ पे ट्रेल था जो नीचे जाता था वो सारा स्लाइड हो चुका है नीचे लैंडस्लाइड की वजह से, और उसकी वजह से यहाँ पे ये रास्ता बंद कर दिया गया है और साइंस लगे हैं कि नहीं जा सकते आगे। लास्ट दफ़ा जब मैं आया था तो मैं वॉक करके नीचे गया था, साइंस लगे थे अनस्टेबल एम्बैंकमेंट के, लेकिन फिर भी रास्ता खुला था। अब बिल्कुल उसको शट ऑफ कर दिया गया है तो आप नहीं जा सकते। और एक और चीज़ अगर मैं आपको दिखाऊं, मुझे काफ़ी स्ट्रेंज लगी, यहाँ पे अगर आप देखें ये बुलेट होल्स हैं सारे। तो ये बुलेट होल्स इस वजह से हैं, वहाँ साइन भी लगा था कि यहाँ पे हंटिंग परमिटेड नहीं है, लेकिन हंटर्स यहाँ पे आते हैं और हंटिंग करते हैं। तो हंटिंग सीज़न में अगर आए तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा आपको गोली ना लग जाए। लेकिन मेरे ख्याल से हंटर ध्यान रखते होंगे कि कोई इंसान पे रहा है या कोई डियर पे रहा है, लेकिन कोई इतनी ज़्यादा गोलियाँ देख के मुझे ज़रा हो रहा है कि थोड़ा सा शायद पता नहीं अभी हंटिंग सीज़न है भी कि नहीं। मैं हंटर नहीं हूँ, लेकिन यहाँ पे बुलेट होल्स बिल्कुल सामने इस साइन के ऊपर नज़र आ रहे हैं जो काफ़ी स्ट्रेंज है देखना। लेकिन ओवरऑल पुरसकून जगह। यहाँ के जो नेटिव्स है वो इसको किसी सस्कचुआन कहते थे, मेरे ख्याल से मैंने सही प्रोनाउंस किया है। और ये रिवर जो है ये राइवलरी रहा था फर ट्रेड के अंदर। 2 कंपनीज थी, द बे कंपनी और एक दूसरी, यहाँ पे एक बुलेट होल की वजह से नाम छुपा हुआ है, लेकिन XY कंपनी उसका नाम लग रहा है, बड़ा हाइपोथेटिकल सा नेम लगता है XY कंपनी। लेकिन बहरहाल 2 कंपनीज की राइवलरी चलती थी और इस रिवर पे जो कंट्रोल कर सके उसको, यानी कि उसके पास सारी फर ट्रेड थी, क्योंकि रिवर के थ्रू ही ट्रेड होती थी। आगे हडसन बे तक मेरे ख्याल से सस्कैचुअन रिवर जाता है। तो जो है ये राइवलरी
तकरीबन 1800 में दोनों कंपनीज मर्ज हो गई थी और ये राइवलरी ख़त्म हो गई थी। तो ये है यहाँ की हिस्ट्री। 1851 में यहाँ एक फ़ोर्ट बना था जिसका नाम था फोर्ट एलाकॉर्न, और ये यूज़ किया जाता था फर ट्रेडिंग के लिए। तो कुछ यहाँ पे हिस्ट्री में ये जगह शायद अहम रही थी, लेकिन अब यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो ड्रोन उड़ा के देखते हैं और देखते हैं दो दरिया कैसे एक दूसरे से मिलते हैं और आगे एक धारा बना के चलते हैं ईस्ट की तरफ। तो यहाँ पे एक और उल्टी चीज़ है, क्योंकि यहाँ वालों के लिए नहीं होगी, लेकिन क्योंकि मैं पाकिस्तान से आया हूँ जहाँ पे सारे दरिया नॉर्थ से साउथ की तरफ बहते हैं। ये उल्टी दुनिया है भाई, उल्टी गंगा बहती है यहाँ पे। यहाँ से साउथ से नॉर्थ की तरफ दरिया बहते हैं। तो ये साउथ सस्केचुअन रिवर जो आ रहा है ये साउथ से आता है, नॉर्थ की तरफ जाता है और फिर नॉर्थ ईस्ट की तरफ निकल जाता है, और दूसरे वाला ये वेस्ट से ईस्ट की तरफ जाता है। तो मेरे भाई ये क्या चक्कर है, और दोनों मिलके ये नॉर्थ ईस्ट की तरफ बहते हैं, तो दोबारा नॉर्थ की तरफ। चक्कर ये है मेरे भाई कि यहाँ पे जो ओशन है जिसकी तरफ ये जा रहे हैं वो आर्कटिक ओशन है, और आर्कटिक ओशन जो है वो नॉर्थ में है। तो फिर रीज़न बनती है कि नॉर्थ की तरफ रिवर्स क्यों जाते हैं, क्योंकि वो असल में ओशन की तरफ जाते हैं। डायरेक्शन से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो कुछ अच्छे ड्रोन शॉट्स लेने के बाद यहाँ पे बाकी कुछ नहीं है, वरना नहीं तो नीचे जाते हाइक करके और रिवर के पास जाते। तो जाके अब मैं देखता हूँ यहाँ पे कुछ और देखने का है। वैसे एक और जगह लकॉल फॉल्स डैम, लेकिन लास्ट टाइम जब मैं आया था उसका रास्ता भी बंद कर दिया गया था क्योंकि वो अनसेफ़ है। तो पता नहीं सेफ्टी की वजह से हर जगह को बंद किए जा रहे हैं सस्केचुअन वाले। तो लकॉल फॉल्स डैम की आपको हिस्ट्री ये बताता हूँ कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो प्रिंस एल्बर्ट जो सिटी है उसने तकरीबन जो है 1900s के स्टार्ट में 1910s में वो डैम बनाना शुरू किया था, और बड़ा ही कोई एम्बिशियस प्लान था कि डैम बनाएंगे और डैम से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। जिस बंदे ने नियाग्रा फॉल्स का डैम बनाया था उसी ने कन्विंस किया था इनको डैम बनाने पे। तो सिटी के एक इंजीनियर ने उसको बनाना शुरू किया जिसको एक्सपीरियंस इतना नहीं था, जिसकी वजह से वो डैम स्टार्ट सही नहीं हुआ, और सिटी ने सही इस पे वर्क नहीं किया था, क्योंकि जो वहाँ से बिजली प्रोड्यूस होनी थी वो इनिशियल एस्टिमेट से एक्चुअल वाली कम थी। तो 2 साल बाद प्रोजेक्ट अभी अपनी इनिशियल स्टेजेस में था, वहाँ पे पावर प्लांट का कुछ नहीं शुरू हुआ था। 1/3 ऑफ द डैम कंप्लीट हुआ था इस रिवर के ऊपर, और कॉस्ट उसकी $3 मिलियन हो गई थी। आजकल सोचने में $3 मिलियन एक डैम के लिए बहुत थोड़ा लगता है, लेकिन 1913 में ये बहुत बड़ी अमाउंट थी। तो इस वजह से उस डैम के प्रोजेक्ट को वहीं पे बंद कर दिया गया। सिटी ने कोशिश की कि कोई फंडिंग मिल सके, लेकिन उनको फंडिंग नहीं मिली, और उसकी वजह से सिटी ऑफ प्रिंस एल्बर्ट एक बहुत गहरे डेट में चला गया, और उस डेट से निकलने के लिए उनको बहुत साल लगे, और 1965 में आके वो डेट पे हुआ था। तो एक लेसन है किसी भी जगह के लिए कि वो बहुत ही बड़े एम्बिशियस प्रोजेक्ट्स अगर शुरू करना चाहते हैं तो पहले उनकी अच्छी फिजिबिलिटी रिपोर्ट करनी चाहिए, वरना नहीं तो आपको बहुत नुकसान हो सकता है, और टैक्स पेयर्स कई डेकेड्स तक या इवन सेंचुरीज तक उसका डेट पे कर सकते हैं।
हाँ, यहाँ से नीचे जाना है हमने अब। दरिया के करीब करीब काफ़ी थिक फॉरेस्ट है। ओह, रेत आ गई, स्लिप होता था मैं, बच गया। अब दो रोड जा रही हैं, एक वहाँ एक यहाँ। मेन वाली पे चलते हैं जिस पे ज़्यादा टायरों के निशान है। रेत है बिल्कुल, और रेत पे चलाना होता है मुश्किल। ये हम पहुँच गए रिवर तक, लेकिन रेत पे है रिवर। खड़ा करते हैं बाइक को इधर, और ये है साथ ही रिवर। अब इसको खड़ा ऐसे करना है कि रेत में धंस ना जाए। नहीं, यहाँ पे नहीं खड़ा किया जा सकता। तो जाते हैं ज़रा स्टेबल ज़मीन पे इसको खड़ा करते हैं और फिर देखते हैं। चले जी, अब क्या पंगा ले रही है यार, रेत है बिल्कुल। निकल जा निकल जा निकल जा निकल जा यार, निकल जा। एक तो ये भारी मोटरसाइकिल पीछे नहीं किए जा सकते बिल्कुल भी। ओह शुक्र है, अब रेत से निकल आया। किसी स्टेबल जगह पे इसको खड़ा करता हूँ और फिर जाता हूँ नीचे रिवर की तरफ। होपफुली ये स्टेबल होगी, है तो सैंड ही। तो यहाँ मैं रिवर के पास आया हूँ, करीब ही यहाँ पे सारी रेत थी रिवर के पास, और मैं वहाँ पे चला गया। बाइक को बड़ी मुश्किल से निकाला रेत से, तो थक भी चुका हूँ। लेकिन पीछे लकौल फॉल्स की तरफ जो सा रास्ता जाता है उसको अब बंद किया जा चुका है, और वहाँ पे बिल्कुल मिट्टी डाल के उसके ऊपर दरख्त भी अब चढ़ गए हैं। तो इसका मतलब है हम लकौल फॉल्स तक नहीं जा सकते, उसको बंद कर दिया गया है। मेरे ख्याल से सेफ़ नहीं था, लेकिन यहाँ पे रिवर तक आया हूँ। थोड़ी देर यहाँ रुकता हूँ क्योंकि मच्छर काफ़ी ज़्यादा हैं, बिल्कुल फॉरेस्ट के अंदर है। तो सारे मच्छरों ने कहा कि भाईजान आप आए हैं, हमें खून पीने का मौका नहीं मिलता, आपका खून पिएंगे। तो सारे मच्छर पड़ गए हैं मेरे ऊपर, इतने भी नहीं है खैर, लेकिन फिर भी काफ़ी हैं। और वो पीछे मेरा जो मोटरसाइकिल खड़ा है, मैंने इसलिए वहाँ खड़ा किया, वो मिट्टी थी लेकिन वहाँ भी हल्की हल्की रेत है। तो डर मुझे ये है कि कहीं भाई साहब यूँ खड़े हुए यूँ ना गिर जाएँ। तो देखते हैं, होपफुली बाइक नहीं गिरेगा, लेकिन अगर गिर गया तो क्या कर सकते हैं। और ये वो जगह है जहाँ पे हमने जो है ना अपने टायरों के निशान मारे हैं बाइक को निकालने के लिए। तो मसला ये था कि बाइक इतना भारी है कि आगे तो अपने इंजन की पावर पे जा सकता है, लेकिन पीछे नहीं हो सकता था, और वो पीछे दरख्त आ गए थे। तो मैंने मोड़ने की पूरी कोशिश की, और एट दी एंड शुक्र है जाके मुड़ गया, वरना मुझे था कि अब मैं क्या करूँगा। और गिरा गया तो उठाने के लिए कोई है भी नहीं यहाँ पे, दूर दूर तक किसी को हेल्प के लिए बुलाया भी नहीं जा सकता। तो देखते हैं, रिवर बहुत खूबसूरत है यार, ये देखें।
आगे कुछ रैपिड्स भी हैं, तो बाइक क्योंकि यहाँ पे खड़ा है उससे काफ़ी ज़्यादा दूर नहीं जाते और बिल्कुल ही वीरान जगह है तो सेफ़ नहीं होगा। ड्रोन उड़ा के उसको देख लेते हैं। तो पानी की आवाज़ वैसे आ रही है रैपिड्स की वजह से, तो आपको ड्रोन से दिखाता हूँ। यहाँ पे पास ही एक फेरी चलती है रिवर के ऊपर, उसको देख के आते हैं। उस पर क्रॉस नहीं करेंगे क्योंकि वो फेरी काफ़ी दूर, एक टाउन है वेल्डन, इतना दूर भी नहीं है लेकिन ग्रेवल रोड पे है, तो उस तरफ हम नहीं जाएंगे। बस फेरी के पास से जाके वापस प्रिंस एल्बर्ट की तरफ चलते हैं। वाह, थोड़ी सी दूर था, शुक्र है मैं आ गया इस तरफ। वो सामने रिवर, और ये जी जो सामने टावर सा नज़र आ रहा है वो फेरी है, वेल्डन फेरी, साउथ सस्केचुअन रिवर। गाड़ियाँ खड़ी हैं फेरी के इंतज़ार में, तो हमने क्रॉस नहीं करना। ये सामने फेरी है, हम यहीं पे रुक जाते हैं। कीड़े बहुत हैं यहाँ पे। ये देखें जी, अभी अगर मैं आपको दिखा सकूं, होपफुली ये कैप्चर हो जाएगा, क्योंकि एक चीज़ ये होती है कि जब हेलमेट पे माउंट हो तब आपको ख़ुद को पता नहीं लगता कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा।
और उम्मीद है कि आज की किस्त आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कर दें और शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। अंटिल नेक्स्ट टाइम, खुदा हाफिज़।